नमस्ते। बच्चों के हृदय पे जब स्टेथोस्कोप रखा जाता है तब दो टाइप के साउंड सुनाई देते हैं कि एस वन होता है, एस टू होता है। एस वन जो होता है वो माइट्रल और ट्राइकस्पिडी वाल्वुलर क्लोजर की वजह से सुनाई देता है और एस टू जो होता है एओर्टिक और पल्मोनरी वाल्व के क्लोजर की वजह से सुनाई देता है। ये दोनों साउंड लाइन में सुनाई देते हैं, लब और डब की तरह सुनाई देते हैं, बरोबर है। कोई हार्ट में कोई एबनॉर्मल ब्लड फ्लो हो तब एबनॉर्मल साउंड सुनाई देते हैं, उसको मरमर कहा जाता है। तीन टाइप के मरमर होते हैं। पहला होता है जो ब्लू लाइन दिखाई गई है वो कंटिन्यूस टाइप का मरमर है, मतलब कि कोई बड़ी वेसल मतलब कि एओर्टा और पल्मोनरी वेसल्स में कोई स्टीनोसिस हो, कोआर्केशन एओर्टा हो, पल्मोनरी स्टीनोसिस हो या दोनों के बीच में कोई कनेक्शन आ गया हो, मतलब कि पेटेंट डक्टस आर्टेरियोसिस पीडी हो, तब कंटिन्यूस मरमर सुनाई देता है। जो रेड लाइन दी गई है पिक्चर में वो सिस्टोलिक मरमर दिखाया गया है। जब हार्ट का मतलब कि वेंट्रिकल का कॉन्ट्रैक्शन होता हो तब अपर लाइन सजेस्ट करती है मतलब माइट्रल और ट्राइकस्पिड वाल्व में कोई रिगर्जिटेशन हो। साइड की लाइन दी गई वेंट्रिकुलर सेप्टल की तरफ, वेंट्रिकुलर सेप्टल कोई डिफेक्ट हो साइड, और दूसरी साइड जो हार्ट के वेंट्रिकल के मसल होते हैं मतलब कि वेंट्रिकुलर मसल में हाइपरट्रोफी हो, हाइपरट्रोफिक ऑब्स्ट्रक्टिव कार्डियोमायोपैथी मतलब एचओसीएम हो गया हो। या नीचे की लाइन दिखाई गई है जो बड़ी वेसल्स होती है एओर्टा और पल्मोनरी उनमें स्टीनोसिस हो तब ये साउंड सुनाई देता है। अब ये ग्रीन लाइन देखो, मतलब कि डायस्टोलिक मरमर, जब हार्ट में ब्लड आता हो, बरोबर है, हार्ट के मसल रिलैक्स होते हो तब ये सुनाई देता है। जो नीचे की लाइन दी गई है एओर्टा और पल्मोनरी वेसल्स में रिगर्जिटेशन हो, और ऊपर की लाइन सजेस्ट करती है माइट्रल और ट्राइकस्पिड वाल्व में स्टीनोसिस हो तब डायस्टोलिक मरमर सुनाई देता है।